ব্যক্তিগতভাবে ভালোবাসে আমি বললাম ওর প্রোগ্রামটা তুমি করবে আমার সময় থাকলে আমি 8 তারিখ হতো কিন্তু আমাদের অ্যাসেম্বলি চালু হয়ে যাবে কিন্তু আমি বলবো অনেক শিল্পীরা এখানে আসছে সবাই খুব ভালো ভালো শিল্পী আপনারা আসুন ভালো করে অনুষ্ঠান দেখুন আর সবাইকে একটা কথা বলবো সবাই মিলে এই অনুষ্ঠানটাকে যাতে সাকসেস হয় তার জন্য সবাই সহযোগিতা করুন একটা বর্ধমানের বুকে এত বড় বড় শিল্পীরা এখানে আসছে সে কলকাতা এবং বোম্বে থেকে এটা কম বড় কথা না আর এখানে কঙ্কালেশ্বরী মন্দির আছে মাকে প্রণাম জানাই সকলকে শ্রদ্ধা জানাই আর খোকনের এর আগেও অনেক মেয়ের বিয়ে এখানে হয়েছিল লাস্ট বিয়ে তো আমি শুনেছি 101টা মেয়ের বিয়ে এখান থেকে উৎসব থেকে তারা অনুষ্ঠান করেছিল 101টা মেয়ের বিয়ের অনুষ্ঠান এখানে অনুষ্ঠিত হয়েছিল এটা কম বড় কথা না যারা আমরা অর্গানাইজার চালাই যারা সংগঠন আমরা চালাই আমরা জানি একটা 101টা মেয়েকে বিয়ে দেওয়া এটা কম বড় কথা না আমি বিশেষ করে এই উৎসব কমিটিকে ধন্যবাদ জানাবো আর আজকে মুখ্যমন্ত্রী এই শহরে তিনি যখন অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ মিটিং করেছেন তখন এটার উদ্বোধন করেছেন আমি মুখ্যমন্ত্রীকেও ধন্যবাদ জানাবো তার কারণ নমস্কার এবছর আমাদের 15তম কাঞ্চন উৎসব এই উৎসব আমরা 2009 সালে শুরু করেছিলাম সেদিন আমরা যার অনুপ্রেরণায় আমরা এই উৎসব শুরু করেছিলাম আজকে তিনি আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় আপনারা সবাই জানেন যে আজকের আমাদের এই কাঞ্চন উৎসব দুপুরবেলায় আমাদের যে প্রশাসনিক মিটিং ছিল সেখানেই আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এই উৎসবের উদ্বোধন করে দিয়ে গেছেন কিন্তু তারপরও আজকে আমাদের যেহেতু এই উৎসবের আমাদের একটা সমস্ত কর্মযজ্ঞ ছিল কিন্তু আমরা পরে জানতে পাচ্ছি যে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এই উৎসবের উদ্বোধন করবেন তাই আজকে আমাদের উদ্বোধন হয়ে গেছে কিন্তু তা সত্ত্বেও আমাদের যে কর্মসূচি আমাদের এই কাঞ্চন উৎসবে ছিল সেই উৎসবের এখন আমরা সেটা করছি আমাদের মধ্যে ইতিমধ্যে আমাদের যিনি উদ্বোধক ছিলেন আমাদের রাজ্যের মাননীয় মন্ত্রী সুজিত বোস মহাশয় তিনি আমাদের মঞ্চে উপস্থিত রয়েছেন আমাদের ভারতবর্ষের বিশিষ্ট সমাজসেবী সোনু সুর তিনিও আমাদের মঞ্চে উপস্থিত আছেন আমাদের রাজ্যের আরেকজন মাননীয় মন্ত্রী স্বপন দেবনাথ মহাশয় আছেন আছেন আমাদের বর্ধমান জেলার আমাদের অভিভাবক আমাদের বিধায়ক মাননীয় রবীন্দ্রনাথ চট্টোপাধ্যায় মহাশয় রয়েছেন আমাদের সম্মানীয় বর্ধমান বিশ্ববিদ্যালয় আমাদের ভিসি সাহেব রয়েছেন আমাদের জেলা পরিষদের আমাদের সভাধিপতি আমাদের সম্পাধারা সহ সভাধিপতি দেবু টুডু রয়েছেন আমাদের বিডিএর চেয়ারপারসন মাননীয় কাকুলিতা উপস্থিত আছেন আমাদের বর্ধমান জেলা পূর্বের আমাদের সবার প্রিয় মাননীয় আমাদের সম্মানীয় এসপি সাহেব উপস্থিত রয়েছেন আমাদের আরেকজন বিধায়ক আমাদের আসানসোল উন্নয়ন সংস্থার আমাদের চেয়ারম্যান মাননীয় তাপস ব্যানার্জি মহাশয় এখানে উপস্থিত রয়েছেন আমাদের সহকর্মী এক ঝাঁক বিধায়ক मैं आपसे कुछ चीज शेयर करना चाहता हूं कुमार मालिक कि मेरा कोलकाता से बहुत पुराना रिश्ता है मेरी जो पत्नी है वो यहीं अलीपुर में रहती थी और मैं कोलकाता बार बार आता रहा हूं और आज जब आपने मुझे यहां पर बुलाया तो मुझे वही यादें वापस ताजा हो गई वही मिस्ट्री दोई वही रसगुल्ला यार कमाल है वाह मेरे जितने दोस्त नागपुर में जब मैंने इंजीनियरिंग किया बॉम्बे में स्ट्रगल किया सब बंगाल के थे सब बंगाल के इसीलिए दिल से जब भी मैं बंगाल वालों को देखता हूं दिल से यही याद है जय बंगला पीछे वालों की आवाज नहीं आई जय बंगला मैं आपसे कहना चाहता हूं कि मुझे इसलिए कोगन भाई से इतना प्यार है क्योंकि
जितना इन्होंने सोशल वर्क किया है समाज के लिए, लोगों को हेल्प किया है, चाहे उनकी मैरिजेस की बात करो, चाहे उन फैमिलीज को हेल्प करने की बात करो, मुझे बहुत प्राउड महसूस होता है। और मुझे लगता है कि इससे इम्पॉर्टेंट, इससे अच्छी चीज कोई नहीं है, जब आप सोसाइटी में किसी को वापस हेल्प कर सकते हो, उनके चेहरों पर खुशियां लेकर आ सकते हो, उनकी जिंदगी बदल सकते हो। एज एन एक्टर वो खुशी नहीं मिलती आपको जो लोगों को सोसाइटी में वापस जुड़कर मिलती है। कैसे हैं आप? और ये देखिए कुकुंदास, ये फोन मुझे दे दिया इन लोगों ने, अभी मैं फोन लेकर जा रहा हूं। अच्छा ओके ओके, मैं लेता हूं वीडियो जी। अरे यार ये तो, इधर से शुरू करते हैं। थैंक यू। किसका फोन है? अरे फोन किसका मेरे भाई? मैं एक दो चीजें आप लोगों से शेयर करना चाहता हूं। मैं सबसे यही कहना चाहता हूं कि मैं अगर अपनी जर्नी के बारे में बताऊं कि मैं एक एक्टर बनने आया था इस मुंबई शहर में, लेकिन 18-20 साल में जो ऐसे एन एक्टर करके खुशी नहीं मिली, वो मुझे लगता है कि जब आप एक आम इंसान से जुड़ते हैं उसमें ज्यादा खुशी मिलती है, ज्यादा आपको अच्छा लगता है। और इससे बड़ा दुनिया में कुछ नहीं। आप 500 करोड़ की फिल्म कर ले, 100 करोड़ की फिल्म कर रहे, वो सब छोटी है, लेकिन जब एक आप आम इंसान की जिंदगी बदलते हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो आई वुड यही कहना चाहूंगा कि आप लोग भी जुड़िए और जितने ज्यादा से ज्यादा लोगों की जिंदगी बदल सकते हैं जरूर बदलिए, क्योंकि जब ऊपर वाला आपको गाइड करना शुरू करता है जिंदगी में, उससे बड़ा कुछ नहीं होता। डायलॉग भाई, डायलॉग, एक सेकंड मैं बोलता हूं। हम दबंग की शूटिंग कर रहे थे, एक छोटा सा किस्सा, एक मिनट साइलेंस। सो दबंग की शूटिंग में सलमान खान और मैं, हम लोग एक गाड़ी में जा रहे थे, तो सलमान खान ने मुझसे पूछा कि सोनू तेरी हाइट बड़ी लंबी है, कद बड़ा लंबा है, तू गाड़ी में कंफर्टेबल तो है ना? तो मैंने सलमान खान को बोला कि क्या है ना सलमान, कानून के हाथ और सोनू सूद की लात दोनों बहुत लंबी है भैया। तो उसने बोला यार डायलॉग बड़ा कमाल का, चलो हम लोग पिक्चर में यूज करते हैं। और अगले दिन हम लोग जब पिक्चर में यूज करने गए तो उसमें डायलॉग यूज किया कि कानून के हाथ और छेदी सिंह की लात दोनों बहुत लंबी है भैया। और मैं एक और चीज मैं बंगाल वालों के बारे में बताता हूं। दिल के एकदम बहुत ही प्यार भरा होता है उनके अंदर, बहुत ही कमाल के लोग होते हैं। और लेकिन अगर किसी ने पंगा लिया तो एक ही डायलॉग याद आता है जो मैंने सिम्बा पिक्चर में बोला था कि वैसे तो मैं किसी को छेड़ता नहीं, जो मुझे छेड़ता है उसे मैं छोड़ता नहीं। हाँ जी, अरे एक मिनट भाई। मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मुझे पता है कि यहां पर कोकुंदास भाई हैं, तो उनको कभी किसी को तकलीफ आने नहीं देंगे। लेकिन भाई मैं आपसे आज इस मंच पर इतने लोगों के सामने वादा करता हूं कि आप जो कमाल का काम कर रहे हैं मुझे भी आप अपने परिवार का हिस्सा समझिए। और हम लोग मिलकर ये वादा करते हैं कि बर्दवान में कभी भी किसी को कोई भी तकलीफ हो, चाहे मेडिकल, एजुकेशन, कोई भी तकलीफ, सोनू सूद भी आपके साथ खड़ा मिलेगा आपको। आप 365 दिन 24 घंटे में कभी भी आवाज दिलाएंगे, सोनू सूद आपके साथ खड़ा मिलेगा हमेशा।
अरे मेरे भाई दिल से आवाज देखो, जैसे मैं आपके पास पहुंच गया वैसे आप भी पहुंच जाओगे। थैंक यू सो मच। और वर्धमान भाई एक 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 मिनट, मैं एक एक मेरे मदर बहुत मेरे मदर फादर नहीं है, लेकिन मेरी माँ एक चीज मुझे बहुत कमाल की सिखा कर गई थी, जो उनकी बोली हुई पंक्तियां आज भी मुझे याद हैं। वो मेरी मदर कहती थी कि सोनू कभी अपनी मुट्ठी खोल कर तो देख, शायद तेरी हाथ की लकीरों में किसी की जान बचाना लिखा हो। सो इसलिए कभी अपनी मुट्ठी खोल कर देखना, शायद आप वो लोग हो जो दुनिया बदल सके, लोगों के चेहरों पर मुस्कान ला सके। तो इसलिए आप लगे रहिएगा, क्योंकि जो मुश्किल में साथ में खड़ा वही सबसे बड़ा। और कई बार बहुत लोगों को कामयाबी मिलती है, कई लोगों को वक्त लगता है, कई लोगों को जल्दी मिलती है, लेकिन आप अपना मन मत छोटा कीजिएगा, क्योंकि एक डायलॉग तो बनता है ना, बनता है नहीं बनता? हौसला रख, हौसला रख, एक समय ऐसा आएगा जब घड़ी दूसरे की होगी और समय तेरा बताएगा। ये बर्दवान जो जगह है सितारों की जगह है, आज हम एक बड़ा स्पेशल एक मोमेंट लेने वाले हैं। आज हमारे खोकनदास भाई भी यहां पर हैं। जितने सबके मोबाइल फोन्स हैं उनमें एक बार आप फ्लैश ऑन कीजिए, ऐसा लगना चाहिए कि तारे ही सितारे सारस ही सास आ गए। देखिए ऑन होने लगी फ्लैश लाइट्स, ऑल ऑफ यू फ्लैश लाइट्स, फ्लैश लाइट्स अभी भी बहुत सारी जल नहीं रही है दोस्त, पीछे वाली ब्यूटीफुल, यस, कुछ लोगों की अभी भी वेट हो रही है, यस यस। गोकुलदास भाई ये आपका प्यार, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू सो मच, जय बोंगला, पीछे वाले जय बोंगला, थैंक यू सो मच वर्धमान, जल्दी मुलाकात होगी, थैंक यू सो मच गोकुलदास, थैंक यू सो मच सर। सुधी वृंद, फेसबुके 18 मिलियन, इंस्टाग्रामे 20.4 मिलियन एवं ट्विटारे 14.7 मिलियन फॉलोअर्स के शुभकामनाएं। मां कंकालेश्वरीर आशीर्वादे एई मंचे छिलेन सोनू सूद। चले जाच्छी जातीय संगीते श्रीमती काकलिता गुप्तेर संगे। जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंधु गुजरात मराठा दाबीर उत्कल बंग बिंद हिमाचल जमुना गंगा उच्चल जलधि तरंग, तब शुभ नामे जागे तब शुभ आशीष मागे, जाहे तब जय गाथा जनगण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। नमस्कार, এখানেই শেষ করলাম প্রথম পর্বের অনুষ্ঠান, ফিরে আসছি দ্বিতীয় পর্ব নিয়ে।